अस्सलाम वालेकुम गाइस, क्या हाल चाल हैं आप सबके। जी मैं भी छत के ऊपर आया था थोड़ी धूप वगैरह देखने के लिए। तो सामने मुझे नज़र आया, ये देखें खेत में ना आजकल दुनिया इतनी तरक्की कर चुकी है कि यहाँ पे स्वेटर के साथ ना खेतों की खुदाई हो रही है। चेक करें आप, थोड़ा सा जूम करके मैं आपको दिखाता हूँ कि काफ़ी दूर है ये मुझसे। ये देखें, ये वाला काम कर रहे हैं आजकल, खेतों की खुदाई होगी वो भी एक्सवेटर मशीन के साथ। ये पाकिस्तान इतनी तरक्की कर चुका है और लोग कहते हैं कि पाकिस्तान एक गरीब मुल्क है। जो कहते हैं गरीब मुल्क है उनको मेरे सामने लेके आएँ प्लीज़ आप लोग।